नहीं बोले अब नहीं बोले तो नींद में खेल लगे क्वा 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 प्राकृतिक का सौंदर्य जंगल है। ये जो है दूर घाटी है, घना जंगल है, यहाँ टूरिस्ट आते हैं। अब पचमढ़ी के सभी जंगलों में घाटी में प्रवेश हो रहा है। पचमढ़ी के बाद रातगढ़ को किला और जाने में सरकारी जगह है।